الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثا ورباع. ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا ہمارے پروگرام اسلام میں نوجوانوں کے جنسی مسائل. اس پروگرام میں جہاں ہم آپ کو جنسی مسائل سے آگاہ کرتے ہیں، وہیں بہت سارے لوگوں کے مسائل جنس سے متعلق سوالات جو عام طور پر وہ اسلام پر حملے کے طور پر، اعتراض کے طور پر کرتے ہیں، ان کے جوابات بھی دیتے ہیں. اور جنسی مسائل کا بیان رفتہ رفتہ آگے بڑھ رہا ہے، اور انشاءاللہ وہ چیزیں بھی ہم آپ کو بتائیں گے عام طور پر جو بیانات میں نہیں آتی. آج کے ایپیسوڈ میں ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ یہ جو اعتراض ہے کہ عورتوں کو مردوں کو یکسانیت پر کیوں نہیں رکھا گیا. اسلام نے مرد کو اجازت دی چار بیویوں سے شادی کر سکتا، عورت کو نہیں دی. کیوں نہیں دی؟ اسلام عورت کے ساتھ انصاف نہیں کر رہا ہے، اسلام عورت کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے. اس طرح کی باتیں حقیقت میں ناواقفیت، جہالت اور دشمنی کی بنیاد پر کہی جاتی ہیں، ان کا تعلق حقیقت سے کچھ نہیں. آئیے آج کے ایپیسوڈ میں ہم آپ کو بتلاتے ہیں کہ تجربے کی کسوٹی پر اگر اس اعتراض کو رکھ کر دیکھا جائے اور اسلام کے اس قانون کو کہ اس نے مرد کو اجازت دی، اگر تم ضرورت محسوس کرتے ہو ایک بیوی کی تو ایک رکھو، انصاف کر سکتے ہو اور ایک سے زائد کی ضرورت ہے تو دو سے شادی کر لو، اگر اس سے زائد ضرورت تمہیں محسوس ہو رہی ہے تین سے کر لو، اگر اس سے بھی زیادہ کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے تو چار، اور چار کے بعد سلسلہ ختم، کیونکہ اس سے زیادہ کی ضرورت نہیں ہے. زیادہ کی ضرورت کیوں نہیں ہے؟ پانچ کی اجازت کیوں نہیں دی؟ چھ کی اجازت کیوں نہیں دی؟ اس لیے کہ ضرورت ہی نہیں. ہم آپ کو سمجھاتے ہیں، بتلاتے ہیں کہ کس طرح اسلام کا یہ حکم نہ صرف یہ کہ عقل کی بنیاد پر بلکہ تجربے کی تجربہ گاہ میں یہ پورا صحیح اور درست ثابت ہوا ہے. مان لیجئے ایک مرد ہے، اس نے ایک عورت سے شادی کی، کچھ دنوں کے بعد وہ ایک مزمن مرض میں گرفتار ہو گئی، ایک ایسا مرض جو اس سے جدا نہیں ہو رہا ہے، علاج بہت لمبا چلے گا، ٹھیک ہونے کی کوئی امید نہیں ہے، صحت دن بدن گرتی چلی جا رہی ہے، وہ اپنے آپ کو سنبھالنے کی سکت نہیں رکھتی، اور جب اس کی صحت برابر گر رہی ہے تو ظاہر ہے کہ وہ مرد کی جنسی ضرورت کو پورا کرنے میں سکشم نہیں ہے، نہیں کر سکتی. بلکہ ایسے میں اگر مرد اس سے ملے گا تو خطرہ اس بات کا ہے کہ کہیں یہ مرض اس کو بھی نہ ہو جائے اور کہیں یہ مریضہ کے مرض کو بڑھانے کا سبب نہ بن جائے. اب انصاف کیا کہتا ہے؟ اس مرض کو اس کا علاج تو ہو رہا ہے، علاج مرد کرائے اپنی بیوی کا، یہ تو انصاف کی بات ہے. لیکن کیا یہ بھی انصاف ہے؟ کوئی اتنے زمانے تک انتظار کرتا رہے اس کے درست ہونے کا، اس کے صحت یاب ہونے کا، جبکہ پتہ ہے کہ مرض ایسا ہے کہ اس میں صحت یاب ہونے کی امید نہیں ہے. کیا یہ ظلم نہیں ہے مرد کے ساتھ؟ یقیناً ظلم ہے، لیکن اس کی طرف توجہ ہے کیا؟ نہیں. ساری توجہ اس بات پر لگی ہوئی ہے کہ اس مرد کو دوسری شادی نہ کرنے دی جائے. کیا یہ مرد کے ساتھ ظلم نہیں ہے؟ اس کی جنسی ضرورت پوری کرنے کا اگر آپ کوئی جائز راستہ نہیں نکالیں گے تو کیا وہ ناجائز اور غلط راستے سے اپنی جنسی ضرورت پوری نہیں کرے گا؟ کیا وہ آس پاس کی عورتوں پر زورے نہیں ڈالے گا؟ کیا وہ کوٹھے پر نہیں جائے گا؟ کون روک سکتا ہے؟ ظاہر ہے اگر آس پاس کی سماج کی عورتوں پر ڈورے ڈال رہا ہے تو اپنے آپ کو بھی مصیبت اور ہلاکت میں پھنسا رہا ہے، اور ان عورتوں کو ان کے شوہروں کی نظروں میں گراتے ہوئے سماج میں ایک عجیب خلفشار کا واتاورن بنا رہا ہے. اور اگر کوٹھے پہ جا رہا ہے تو وہاں سے نئی بیماریاں لے کر آ رہا ہے، اور سماج کو
इन बीमारियों से आशना करते हुए बहुत सारी औरतों को बीमार करने का सबब बन रहा है। ऐसे में अकलमंदी किस में, हक क्या कहता, इंसाफ क्या कहता है, उसको इजाज़त दी जाए दूसरी शादी की या ना दी जाए। तो अक्ल तो यही चाहती है कि उसको दूसरी शादी की इजाज़त दी जाए। मान लीजिए औरत बीमार नहीं है, लेकिन बांझ डॉक्टरों ने ये कह दिया कि ये औरत बच्चा पैदा करने के लायक नहीं है। इस औरत को भी ख्वाहिश है कि उसके घर में बच्चे हों, और ये मर्द भी चाहता है कि मेरा कोई वारिस हो, मुझे कोई पापा और अब्बू कहने वाला हो, तब क्या करें? दो ही सूरत है, या तो इस औरत को तलाक दे दे तो उस औरत के लिए मसले खड़े हो जाएं, या तलाक ना दे, दूसरी शादी कर ले, दूसरी शादी करे तो आप लोग उस पर इतराज़ खड़े करें। इस्लाम ने जो इजाज़त दी कि एक से ज़्यादा शादी कर सकता है, यही इंसाफ का तकाजा, और इंसाफ के लिए सबसे बेहतरीन चीज़ थी। एक और चीज़ देखें, दुनिया का सर्वे कर लीजिए आप, आपको ये बात बखूबी पता चलेगी, अक्सर समाजों में मर्दों के मुकाबले में औरतों की तादाद ज़्यादा है। आज भी ज़्यादा है, पहले भी ज़्यादा थी। जब औरतों की तादाद ज़्यादा है, अगर हर मर्द को एक औरत से शादी करने की इजाज़त दे दी जाए और शादी हो जाए, फिर भी कुछ औरतें ऐसी बच जाएंगी जिनको कोई मर्द नहीं मिलेगा, तो क्या करेंगी औरतें? इसी तरह से अपने जज्बात को दबा कर रखें, या बेहयाई और बेशर्मी का सहारा लेती हुई कोठों पे बैठ जाएं, क्या करें? दोनों रास्ते उनके लिए तबाही के हैं, समाज के लिए तबाहकारी के रास्ते। ऐसे में सबसे इंसाफ वाला कानून यही है कि बाज मर्दों को जो जिस्मानी कुव्वत ज़्यादा रखते हैं, एक से ज़ायद औरत को संतुष्ट करने, उसका बंदोबस्त करने, उसको खिलाने पिलाने और उसको इज्जत का घर देने की सलाहियत रखते हैं, उनको इजाज़त दी जाए एक से ज़ायद शादी करें, ताकि इन ज़ायद औरतों का मसला हल हो जाए। एक और नाहिए से देखिए, जंगें होती हैं एक मुल्क की दूसरे मुल्क से। ज़ाहिर है कि जंगों में ज़्यादातर जो काम आते हैं वो मर्द ही काम आते हैं, औरतें बच जाती हैं। 1,000-1,00,000 मर्द किसी जंग में मान लीजिए मारे गए, तो उनकी 1,000 या 1,00,000 बीवियाँ बगैर शोहर के रह गईं, क्या हल है इनका? क्या अब ये बाकी ज़िंदगी इसी तरह से दबाव में, महरूमी में बसर करें, या उनको इजाज़त दी जाए कि वो किसी दूसरे आदमी से शादी करें और उसकी दूसरी बीवी बनकर रहें? कौन सी बात उनके लिए बेहतर है, अच्छी है? इन बातों को भी अगर हम छोड़ दें, तो ये बात हम जानते हैं कि मर्द की जिंसी कुव्वत बनिस्बत औरत के ज़्यादा है, और एक मर्द 4 औरतों की ज़रूरत पूरी कर सकता है। इसीलिए इस्लाम ने इजाज़त दी कि हसबे ज़रूरत एक मर्द एक से ज़ायद बीवी से शादी कर सकता है। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह हुज्जतुल्लाह में बयान फरमाते हैं कि अगर कोई आदमी बाइफ़त बाइस्मत रहना चाहता है, यानी इस्मत माबी के लिए एक से ज़ायद शादी करना ज़रूरी है। बाज़ मर्द जिंसी कुव्वत में इस कदर ज़्यादती वाले होते हैं कि एक बीवी से उनकी ज़रूरत पूरी नहीं होती। अब अगर दूसरी शादी की इजाज़त नहीं दी जाएगी तो वो गुनाह की ज़िंदगी गुजारेंगे, और आप चाहते हैं कि वो बाइस्मत रहें, किसी की बहू बेटी की तरफ नज़र ना उठाएं, तो उनको एक से ज़ायद बीवी की इजाज़त देनी ही पड़ेगी। एक और बात देखें, दुनिया में अक्सर ऐसा होता है कि जंगों में या बीमारियों की वजह से जब आबादी कम हो जाती है तो हमें आबादी बढ़ाने की ज़रूरत महसूस होती है। नाज़रीन, यहाँ पर हम रुकते हैं एक वक्फे के लिए, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, खैर मकदम में आपका एक बार फिर। हम जिक्र कर रहे थे वक्फे में जाने से पहले कि अफजाइश नस्ल के लिए, नस्ल इंसानी के बका व तहफ़्फ़ुज़ के लिए और उसकी आबादी बढ़ाने के लिए कभी कभी एक से ज़ायद शादी की ज़रूरत पेश आती है। दुनिया में कई बार इस तरह के हालात आए हैं कि
किसी बीमारी की वजह से या किसी जंग के नतीजे में वहाँ की आबादी बड़ी हद तक कम हो गई और ज़रूरत इस बात की पेश आई कि वहाँ अफजाइश नस्ल की जाए ताकि वहाँ के जुग्राफियाई हालात दुरुस्त रखे जाएँ। इसके लिए भी एक से ज़ायद शादी करने की इजाज़त हुई। जाहिर है कि ये भी ज़रूरत के तहत ही ऐसा किया गया। देखिए, अगर एक और तरीके से देखते हैं, हम जवाब दे रहे हैं इस बात का कि चार ही की इजाज़त क्यों दी है इस्लाम ने। तो देखिए, एक आदमी ने एक शादी की, एक औरत से शादी की और उसके साथ वो 3 महीने तक रहा, अपनी जिंसी ज़िंदगी उसके साथ गुजारता रहा। तकरीबन 3 महीने में इस बात का पता चल जाता है कि ये औरत हामला है। 3 महीने में जब इस बात का इंकशाफ हुआ कि यह औरत हमल से है, ऐसी हालत में बहुत सारी औरतें ऐसी होती हैं कि अगर उनसे हमबिस्तरी की जाए तो हमल साकित हो जाता है। बहुत सारी औरतें ऐसी होती हैं, इस हालत में अगर उनसे हमबिस्तरी की जाए तो उनके लिए अजियत का सबब होता है। और अक्सर ऐसा होता है कि इस हालत में अगर उनसे हमबिस्तरी की जाए तो पेट में पलने वाले बच्चे की ज़िंदगी पर, उसकी सेहत और तंदरुस्ती पर गलत असर पड़ता है। इसलिए इस क़ाते हमल से बचने के लिए, पलने वाले बच्चे की सेहत और तंदरुस्ती के लिए और इस औरत को अजियत और तकलीफ़ से बचाने के लिए लाजमी तौर पर उस आदमी से ये कहा जाएगा कि अब आप इस औरत से हमबिस्तरी ना करें। लेकिन क्या किया जाए, उसकी जो जिंसी ज़रूरत है वो तो बाकी है, वो कहाँ जाकर पूरा करे। इजाज़त देंगे उसको कि एक और शादी कर लो। एक और शादी उसने कर ली, उसके साथ 3 महीने रहा। 3 महीने के बाद उसके यहाँ भी हमल का इंकशाफ हुआ। अब वही मसला यहाँ पर खड़ा हुआ। हो सकता है कि ऐसी हालत में अगर वो हमबिस्तरी करेगा, बच्चा ज़ाया हो जाए, इस्कात हमल हो जाए, औरत के लिए कोई परेशानी खड़ी हो जाए, या बच्चे की हमल में परवरिश पाने वाले बच्चे की सेहत और तंदुरुस्ती ख़राब हो जाए, मना करेंगे उससे कि आप इससे हमबिस्तरी ना करें। लेकिन उसका मसला जो जिंसी ज़रूरत है उसकी, वो कैसे पूरी हो। इजाज़त देंगे उसको कि एक और शादी कर लो। उसने एक और शादी की, 3 महीने तक उसके यहाँ रहा और 3 महीने के बाद फिर वही रिज़ल्ट, उसके यहाँ भी हमल ठहर गया। बच्चे की सेहत और तंदुरुस्ती, औरत की अजियत और तकलीफ़ और इस्कात हमल के डर से इस औरत से भी हमबिस्तरी करने से रोक दिया गया। अब एक और औरत से शादी की, उसको इजाज़त दी गई, शादी की उसने, और फिर 3 महीने के बाद उसके यहाँ भी यही मसला हुआ। इतने में एक खातून जो पहले जिससे शादी की थी वो वज़े हमल से फारिग हो चुकी है, लेकिन आम तौर पर औरत अगर उसकी सेहत और तंदुरुस्ती का ख्याल रखें तो 3 महीने से पहले वो इस लायक नहीं रहती कि उसके साथ जिंसी ताल्लुक़ उस्तवार किया जाए। तो इस एतबार से अगर आप देखें तो देखिए, 4 बीवी की इजाज़त शरीयत की बिल्कुल साइंटिफिक है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल दुरुस्त है। अगर इसको हम नज़रअंदाज करते हैं तो या तो बच्चे को ज़ाय करने पर हम समझौता कर रहे हैं, या उस औरत की सेहत और तंदुरुस्ती के साथ हम खिलवाड़ कर रहे हैं, या उस औरत को अजियत और तकलीफ़ देने पर हम आमादा हैं। इसके अलावा कोई और सूरत तो बनती नहीं। इससे साफ जाहिर है कि अगर हम चाहते हैं कि यह औरत सेहतमंद रहे, बच्चा हमारे यहाँ सेहतमंद पैदा हो, दिमागी तौर पर, जिस्मानी तौर पर सही और सालिम हो, तो हमें इस मर्द को रोकना पड़ेगा कि ये उस औरत से हमबिस्तरी ना करे। और इस तरह 4 की जो इजाज़त दी गई है बिल्कुल सही दुरुस्त साबित होती है और इससे ज़्यादा की ज़रूरत पेश नहीं आती, क्योंकि ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। 3 महीने के बाद ये पहली औरत उसके लिए बिल्कुल तैयार है। अब ये उससे मिल सकता है और अपनी ज़रूरत उससे पूरी कर सकता है और इसी तरह से फिर वो रोटेशन चलता रहेगा। अक्सर अतिब्बा ने ये बात लिखी है
कि वालिदैन के शहवानी जज्बात पेट में पल रहे बच्चे की सेहत पर गलत असर डालते हैं। बाद लोगों ने तो अपने ये भी जज्बात लिखे हैं कि हमारी वो औलाद जो जवानी में जब हम शरी हदूद की ज़्यादा परवाह नहीं करते थे, उस दौर में जो हमारे घर में औलाद हुई और जब हमको समझ आई और शरी हदूद और आदाब का हमने ख्याल रखकर जब जिनसी ताल्लुक उस्तवार किया और हमारे घर औलाद हुई, तो इन दोनों के सोच में, समझ में, अक्ल में, बर्ताव में और हर तरह की अच्छाई और बुराई में बहुत बड़ा फ़र्क पाया। इससे शरीयत की बात की ताईद होती है और ये बात हमें पता चलती है कि हमल की हालत में जहाँ तक मुमकिन हो सके आदमी को औरत से दूर रहना चाहिए, और अगर ऐसा नहीं करेगा तो औरत को किसी बीमारी में मुब्तला करेगा या बच्चे की ज़िंदगी को दाव पर लगाएगा, इस क़ाते हमल का डर रहेगा, या औरत को किसी अज़ियत में गिरफ्तार करने का सबब बनेगा। अगर हमल में मौजूद बच्चा हालत हमल में हमबिस्तरी करने की वजह से सेहत और तंदुरुस्ती के एतबार से कमज़ोर होता है और दुनिया में आने के बाद उस कमज़ोरी का कोई इलाज नहीं हो पाता है, तो बतलाइए कि इसका ज़िम्मेदार कौन है? वो मर्द जो शादी तो करना चाहता था दूसरी, लेकिन समाज के ठेकेदारों ने उसको दूसरी शादी करने नहीं दी, या औरत के गलत हमदर्दों ने उसके साथ जुल्म किया? ज़ाहिर है कि ये बात अक्ल के भी ख़िलाफ़ है और किसी भी तरह से ये दुरुस्त नहीं है। नाज़रीन, यहाँ से ये बात बिल्कुल अच्छी तरह साफ़ हो गई कि इस्लाम ने जो इस बात की इजाज़त दी है कि एक आदमी ज़रूरत के वक्त एक से ज़ायद शादी कर सकता है, अगर ज़रूरत है दो, उससे भी ज़्यादा ज़रूरत है तीन, उससे भी ज़्यादा ज़रूरत है चार, इससे ज़ायद नहीं, तो ये फ़ैसला इस्लाम का, ये कानून इस्लाम का पूरे तरीके से इंसानी समाज के लिए, औरत के लिए, मर्द के लिए और हमारे समाज में पैदा होने वाले बच्चों के लिए, सब के लिए नहायत मुफीद, सही, दुरुस्त और सही अंदाज़ों पर कायम है। इसके बरखिलाफ़ करने में हमारे समाज का ताना बाना भी ख़राब होता है, औरत की सेहत भी गड़बड़ होती है और बच्चे भी हमारे यहाँ सेहतमंद पैदा नहीं होते। हम इंशाअल्लाह आगे एपिसोड में आपको बतलाएंगे कि मुजामियत का फितरी तकाजा क्या है। एक मर्द एक औरत से मिलता है अपनी जिंसी ज़रूरत पूरी करने के लिए, तो क्यों मिलता है, वजह क्या है, सबब क्या है, तकाजा क्या है, मुद्दा क्या है और इसको किस तरह से इस्लाम देखता है, दुनिया के लोग इसको किस तरह से देखते हैं, इसके हुदूद क्या हैं, इसके क़ुयूद क्या हैं, इसमें किन पाबंदियों को हमें मलहूज रखना चाहिए और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे हमें बचना चाहिए ताकि हमारा घर एक अच्छा सेहतमंद घर हो, मर्द भी सेहतमंद, औरत भी सेहतमंद और बच्चे भी सेहतमंद। ये बात हम इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में आपको तफसील से बतलाएंगे। तब तक के लिए हम आपसे इजाज़त चाहते हैं, इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे इस उन्वान के तहत और ये बतलाने के लिए कि इस्लाम ने नौजवानों के जिंसी मसाइल को किस तरह से हल किया है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।